आवाज कट कट कट। अच्छा 5 मिनट में आ जाएगा। गाँव में चलता रहता है। वहाँ चलाया ना तो जगह तक नहीं चलेंगे नहीं ज़्यादा दिन। चलेगी नहीं लाना पड़ेगा। टैक्सी में चलेगी नहीं वैसे। पता नहीं कौन कौन सी गाड़ियाँ ये निकल गया अपना शॉट है। लिया पुल 18-19 का पन्ना और लिया था। चाबी भी 18-19 की 18-19 की पन्ना लिया और वो लिया। एक तरफ पन्ना और फ्लैट हो फ्लैट दोनों। आवाज नहीं आएगा जुआ खेलने जा रहा हो। वो दिन कर डाल बैठ कर मालिक बैठेगा वहाँ पे। मैं नहीं मालिक को बैठेगा मैं किराया दे रहेगा 5000 रुपए तेरे वो जो सारे। अरे वो भी बैन उठा ऊपर दिलवाना नीचे तक दिलवाने नहीं है। खाली पड़े मेरे ऊपर बात करनी मना पड़ेगी। कर रहा मैंने तुझे चाबी दिया हूँ तू क्यों भेज रहा है। मैं कहा अजीब बात राकेश बोल रहा मैं भेज रहा हूँ तू मना कर रहा। मेरा मूड खत्म हो गया। मैं तो कि मैं दारू वारू कुछ ना पिया। मैं भाग गया उठ के लौट के आया। मैंने कच्चा तक फेंक दिए तेरे नहीं टंगे थे यार। सारे लोगों को कच्चा फेंक दिए नीचे।
कैपरोन टेप लिया। पहले भी ब्लेड दे रखा है इसके अंदर। कैपरोन टेप लिया और भी रखिए और